हेलो। हाँ भाई। अबे भैया बहुत खांसी हो रही, जल्दी आया तू यार। खांसी? भाई मैं नहा रहा, खांसी में बहुत बुरी हो। मेरे पास एक दारू की बोतल है, जल्दी आ जा तू बस। क्या? दारू की बोतल? अभी आ। भाई मैं आ गया। भाई आ गया। मैं कैरियान, मैं नहाऊंगा, खांसी बड़ी बुरी है। साले ने मेरी दारू की बोतल ही मरवा दी और खुद भी चला गया।